तो आज मैंने मंगाया था अपने फ्लिपकार्ट से एक पार्सल जिसको हम अनबॉक्स करते हैं और ये काफी चीप प्राइस में है जो कि ब्लूटूथ एयरबड्स है। ठीक है, जो कि देख सकते हो काफी अच्छा है और इसका यहाँ पे कैशबैक यहाँ पे कार्ड मिल सकता है जिससे आपको ले सकते हो। और ये ब्लैक कलर में है, काफी अच्छा। इसके अंदर देख सकते हैं टाइप सी यूएसबी केबल मिल रहा है और चार यहाँ पे लीड में लगाने के लिए है। ठीक है, उसके बाद इसको खोलते हैं और देख सकते हो काफी प्यारा है, काफी अच्छा है और बहुत ही सस्ता मिला, बहुत ही चीप प्राइस में। अगर इसको लेना होगा तो व्यू प्रोडक्ट में मैंने लिंक दे दिया, वहां पे जाके ले सकते हो। और ये मुझे पड़ा है 208 रुपए के आसपास। तो बहुत ही अच्छा है, लेना हो तो ले सकते हो। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। थैंक यू सो मच।